हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू। कहाँ प्रोग्राम करना है? आंटी नमस्ते। क्या बात है? कहाँ काटना बताओ? वही केक वेक अंदर बाहर आप बताओ, तुम्हें कहाँ करना? अंदर काट लो। अंदर काट लो। ओए, ये हमारे दोस्त की बहुत सारी ट्रॉफियाँ जिनने बहुत कामयाबी करी है, बहुत मेहनत करता है हमारा दोस्त। ट्रॉफी कलेक्शन देखो आप, बस सब कुछ छोड़ो। सब कुछ छोड़ो, भाई की रूम है ये बहुत बढ़िया वाला। चलो जल्दी काट लेते अरे अभी जाना। और ये क्या जो है वहाँ पर? अरे हाँ ये है। वाओ सो नाइस ब्यूटीफुल। वाओ सो नाइस ब्यूटीफुल। अभी चिल्लाएगा कि लिया लगाना मत यार, बेस्ट हो। ना ना लगाएंगे ना, खाना पागल है, रात में कौन लगाएंगे लगाएगा? ना, रात में ना लगाएंगे। यार ठंड हो रही है। हाँ चल भाई। अबे ओए ओए, ओ ये बिल्ली कहाँ से आ गई? बिल्ली मम्मी आ जाओ। बिल्ली केक कटेगा। हैप्पी बर्थडे टू यू। काट ले काट ले काट ले। हैप्पी बर्थडे काट दो। हैप्पी बर्थडे। इट्स नेचुरल जल्दी काट जल्दी काट। इतनी मेहनत वाला लड़का मिलेगा कोई? सही बात। हैप्पी बर्थडे टू। अबे केक काटना। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर आराध्या, आ जाओ मैं। हैप्पी बर्थडे टू यू। अरे कोई बात नहीं आंटी। एक जना को फोटो ले लेना। यस फोटो टू यू। उधर आ ले। हमारे दोस्त का बर्थडे बन चुका है। हमारे दोस्त का कल बर्थडे है, तो अब कल देगा पार्टी बहुत तगड़ी वाली। अब मिलते हैं अब कल वो आ जाओ सूरज। इसके बर्थडे पार्टी में। जब हम आ चुके हैं अगले दिन की तरह, आप देख सकते हैं छपरी का लुक, छपरी का लुक। और अब बस हम थोड़ी देर के बाद निकलने ही वाले हैं रेस्टोरेंट फिलहाल ढाबा। तो हम वहाँ पे जाके हमारे दोस्त का जन्मदिन बनाने वाले हैं। क्यों भाई सिलेन भाई, जन्मदिन की तैयार? तो आप सभी लोग ऐसे हैप्पी बर्थडे बोलना कमेंट में ज़रूर। तो अब मिलेंगे ढाबे में। तो हम आ चुके हैं ढाबे में, आप देख सकते हैं ये हमारा ढाबा। और ये मुर्गा तैयार हो चुका है। लग रहा है कि थोड़ी छपरी। अरे अंकल जी नमस्ते। अंकल जी आ गए। अंकल जी ने सरप्राइज दे दिया हमें आकर। अंकल और हमारे दोस्त की प्लानिंग चलती हुई, क्या क्या मंगाया जाए। सब दोस्त मिलते हुए घूमते हुए, और मैं बैठता हूँ। गाइस तो अभी हम आ चुके हैं और देखो यहाँ पे ये कुछ ढूंढने की कोशिश कर रहा है और करण भी नीचे यहाँ पे देखो। कैमरा स्विच हो जा। हाँ भी। अबे ओए कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है यार। छपरी लग रही हो लेकिन नहीं बिल्कुल नहीं। अंकल जी आए देखो। जोर से मार, जोर जोर से, जोर जोर से, जोर जोर से। अबे हल्के मार रहा है तू यार। मार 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 मार। ओए दर्द हो रहा है? मेरा बचपन का दोस्त आ चुका है, दालू मार। जैसे मैं कहता हूँ दालू मार। ये जा केक लिया यार। अबे तो गिफ्ट देगा ना ऐसे तू? तो पैसे गिफ्ट तू देगा जी देगा? क्यों देगा? कल जन्मदिन आ जाए तो आज ही दे, जल्दी लेके आ। हो गया भाई, फोटो शूट हो गया आप लोगों का? फोटो शूट अच्छा तो ठीक है। छोड़ नहीं रहे फोटोग्राफी को। घर आके बोला राजकुमार आज पढ़ाई ना होगी पूरे दिन चलते राती मार के बोल रही है तो ये तो घर जाके बताऊंगा। क्या हुआ? आज के बाद लाऊंगा कॉलेज।
कह रहे आज के बाद कॉलेज ना आऊँगा। हम सब अब खाने के लिए सब लोग रेडी हो चुके हैं। प्लेटें आ चुकी हैं, सलाद वगैरह। बुलाना बेकार। वो नहीं आएगा यार, वो बहुत देर में आएगा, छोड़ो। तो आप लोग मेन्यू देख सकते हैं। अब पता नहीं इस दोस्त ने क्या मंगाया खाने पीने के लिए, तो बस थोड़ी देर में खाना पीना आने वाला, फिर हम खाएंगे। आ चुका है हमारा पनीर, यम्मी वाला पनीर। करण ऊपर गए अंकल। इन्हें मूली खा ली है। आपको पता मूली खा के क्या होता है? आप सब लोगों को पता है। पनीर खा सकते हैं आप सभी लोग, बहुत ही यम्मी पनीर हमारे पाल ढाबे का। लंबू भाई हमारे, मैं लंबू भाई बताते हैं। कर लेंगे हवन भी कर लेंगे। तो आप सब लोग आ चुके हैं, अब खाना खाएंगे हम। भाई रोटी आ चुकी है, अब खाना स्टार्ट। वो तब से कोऑर्डिनेटर मैम ने एक वीडियो ना बनाई है, याद है? हिंदी का वो जो रहा कब से कैमरा वो भेंगी वाली यार। सभी लोग खाना खा कर उठ चुके हैं। हम सभी लोगों ने खाना खा लिया है। अब बस थोड़ी देर में केक कटने का इंतजाम। आप देख सकते हैं केक का इंतजाम, अभी खोल के दिखाएंगे। इतनी जल्दी है क्या? ये पेपर काट के रखते हैं। आराध्य आओ केक काटो। चाकू नहीं लाए? अपना फोन दे, फोन से काट लेगा। अरे यार पहले कहते ना आईफोन लेके। यार कैसे आदमी हो यार? ए राजकुमार अकल नहीं है क्या आपके अंदर? आपके अंदर अकल नहीं है क्या? अरे छक्का ऊपर गए। क्या यार अंकल जी का डाउट होने लगेगा। अब तेरे अपना फोन देना ओए अरे अपना फोन दे दे, मन लाते हैं। इसका फोन ले ले, इसका फोन। मेरे फोन से काट ले। अरे क्या बच्चों का थोड़ी है गिफ्ट। ओ मेरे भाई का वो गाना चल रहे थे। गाना चला देना। इसको आगे करना। हैप्पी बर्थडे, हाथी ने मारा बू। मैंने बहुत कंट्रोल किया। हैप्पी बर्थडे आराध्य भाई, हैप्पी बर्थडे। अरे चाकू ही तोड़ दिया आराध्य भाई ने। आराध्य भाई ने चाकू टूट गया। इतना मजबूत केक है। ये टीका कड़वा रहे हैं। तो सब एक फोटो खिंचवा लो साहब। लुट गए सब लुट गए। दस्ते के माल सस्ते में। अरे ले भाई, ले यार सरल यार, तू नहीं यार, तेरा तो फोटो की। ओ भाई साहब हो गया भाई, और किसी को चाहिए? नो। अरे इसकी क्या लगता है? अरे सुन तो सही, सुन मेरी बात। अच्छा मम्मी से बात, नहीं लेना क्या? अरे मुझे क्या पता, मैं घर से चाकू लेकर आता बढ़िया वाला। आओ भाई। अरे लंबो चलो घर चलो। हो गई दावत हो गई। चलो घर चलो। तेरे भैया मिलेंगे ना मिलेंगे। हम सब आ चुके हैं पैराडाइज चाय पीने, और सब लोगों का फोटोशूट चलता हुआ
हमारा दालू माल अपने मोबाइल से फोटो शूट करता हुआ अकेला। सबका फोकस उधर और हमारी चाय बनती भी इधर। हाँ भाई 3 तेरे पास है दिखा। देख सकते हैं आपका फोटो चालू है। अब थोड़ी देर में चाय आती भी हमारी। पूरी लाइट का माहौल आ रहा है। तो गाइस अब चलते हैं। सब लोगों ने चाय पी चुके हैं हम और टाटा बाय बाय करते हैं। इसकी वो भी रह गई है। हमारी हायाबुसा कहाँ है? हमारी हायाबुसा ये खड़ी है और सब तैयार चलने को। और आराध्य के जन्मदिन को करते हैं बाय बाय। आराध्य बैठ चुका है तो अभी थोड़ा सही है। आराध्य हम सब भी चल रहे हैं या चले घर पे? चलना है घर पे चलना है। तो सो गए तब हम आराध्य के घर पे आ चुके हैं। आप देख सकते हैं सारी दावत करके खा पी के पेट में भर के तो हम अपने घर आ चुके हैं। और बहुत सीरियस मैटर पे बात हो रही है यहाँ पे। बिल कितना बैठा है वो इनकी डैडी को पता है, इन्हें भी नहीं पता है। तो लोग कोई बात नहीं, अंकल से हम कल परसों में बात कर लेंगे। अंकल कितने का बिल बैठा। तो सब लोग अपने घर जा चुके हैं, हम भी इसके घर पहुंच चुके हैं। तो सो गाइस अब ब्लॉग को ख़त्म करते हैं और अब मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तो सो गाइस ब्लॉग को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और बहुत ही जल्द बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है। वैसे हमारे चैनल को और भी अच्छा मिले तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो बस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। बाय बाय गाइस।